हेलो गाइस, आप देखिए हम ये सीढ़ी की रेलिंग हम लगाने वाले हैं 12 गिलास के साथ। अब हमने इसमें होल्डर जाम कर रखे हैं। अब देखते हैं हम, ये पूरी नीचे से ऊपर तक 3 मंजिले की रेलिंग है ये। और हम इसमें 12 गिलास लगाते हैं, आपको दिखाते हैं किस तरीके से। देखिए आप, 12 गिलास के साथ ये हो गया हमारा 12 का गिलास। ये देखिए आप, ऊपर 3 मंजिले तक बिल्कुल। देखिए आप, इसमें हमने एचिंग ऑलरेडी कर रखी है। इसमें ये पेड़ बना रखे हैं इसमें एचिंग में, और ग्रुप वाले पैप के साथ में लगा रखी है। ग्रुप वाला पूरा पैप है ये हमारा, नीचे से ऊपर तक। नीचे होल्डर लगा रखे हैं, कोई ग्रुप वाला पैप। आप किसी को भी लगवाना हो उत्तराखंड के अंदर तो संपर्क करें हल्द्वानी से। हम इमरान जी के स्टील हल्द्वानी से 1500 रुपये इसका रनिंग फिट में।